हेलो दोस्तों, मैं हूं दाऊद। स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल मेडिसिन नॉलेज में। आज जानकारी लेंगे एलेक्स ड्रॉप के बारे में। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए बिना देरी किए वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे एलेक्स ड्रॉप के कंपोजिशन क्या हैं, इसके यूज़ बेनिफिट क्या हैं, इसके प्राइस क्या हैं, इसके डोज और साइड इफ़ेक्ट के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। दोस्तों, बिना स्किप किए लास्ट तक वीडियो देखें, जिससे सारी जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, एलेक्स ड्रॉप को ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है। यह 15 ml में आता है, जिसका प्राइस आप देख सकते हैं 60 रुपये है। दोस्तों, यह ड्रॉप आसानी से आपको किसी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पर मिल जाएगी। दोस्तों, यह ड्रॉप फरवरी 2021 में मैन्युफैक्चरिंग किया गया है, जिसका एक्सपायरी डेट मई 2022 तक है। दोस्तों, इस ड्रॉप को लेने से पहले एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक कर लें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें फिनाइलेफिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg, क्लोराफेनिरामिन मैलेट 1 mg ड्रग्स के कंटेंट मिले होते हैं। दोस्तों, यह वीडियो जानकारी के लिए बनाया गया है, इसलिए इस मेडिसिन का यूज़ डॉक्टर की सलाह से करें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके यूज़ और बेनिफिट के बारे में। दोस्तों, इस एलेक्स ड्रॉप में 2 दवाओं का मिश्रण होता है, क्लोराफेनिरामिन मैलेट और फेनाइलेफिन। दोस्तों, यह ऑरेंज फ्लेवर में आता है, आप देख सकते हैं। दोस्तों, इस ड्रॉप का इस्तेमाल बच्चों में होने वाले बंद नाक की समस्या, नाक बहना, आँखों से पानी आना, छींक आना और कंजेक्शन या सांस लेने में परेशानी जैसे जुकाम के समान लक्षण के उपचार में किया जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा काम करता है। साथ ही साथ यह ड्रॉप गाढ़े बलगम यानी कफ को पतला करने में मदद करता है, जिससे खांसी से राहत मिलता है। दोस्तों, यह ड्रॉप बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों, एलेक्स ड्रॉप लेने के बाद कुछ ही मिनटों में काम करना शुरू कर देता है और इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रहता है। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके डोज के बारे में। दोस्तों, डोज की बात करें तो डोज एज और वेट के कंडीशन के हिसाब से अलग अलग होता है। बेहतर रिजल्ट के लिए डॉक्टर से सलाह लेकर इस ड्रॉप का इस्तेमाल करें, जिससे सही डोज बच्चे को मिल सके। दोस्तों, जब तक डॉक्टर इसे बंद करने को ना कहें तब तक इसे बंद ना करें। दोस्तों, अब जानकारी लेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, अगर आपके बच्चे को इस ड्रॉप से एलर्जी या ओवरडोज होने पे कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि मिचली आना, उल्टी, सिर दर्द, नींद आना हो सकता है। ऐसी कंडीशन में इस ड्रॉप का इस्तेमाल ना करें और तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, ये थी सारी जानकारी एलेक्स ड्रॉप के बारे में। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन कर सकते हैं। बस दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में।